नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल देसी नुस्खे में आपका हार्दिक स्वागत है। और आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे सर्दी खांसी में लहसुन के असरदार देसी नुस्खे। जी हाँ, अगर आप जानना चाहते हैं सर्दी खांसी के असरदार देसी नुस्खे जो कि लहसुन के द्वारा किए जाते हैं, तो इस वीडियो को ध्यान से देखते रहें। लहसुन आपको इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है और इसकी एंटी बैक्टीरियल, एंटीवायरल और एंटीऑक्सीडेंट बॉडी को सर्दी जुकाम और चेस्ट इन्फेक्शन से बचाने में मदद करता है। लहसुन खाने के कई फायदे हैं। इसमें से एक ये भी है कि ये सांस संबंधी बीमारियों को शरीर पर हावी नहीं होने देता है और क्रोनिक क्रोनिक ब्रोंकाइटिस जैसी प्रॉब्लम से बचाव करता है। लहसुन में पाए जाने वाला ऑयल श्वसन तंत्र की रुकावट को दूर करके सांस लेना आसान बनाता है। कोल्ड होने पर गुड़ी लहसुन के कुछ खास उपाय सुनिए। 3-4 लहसुन के छोटे छोटे टुकड़े मुंह में रखकर 15 मिनट तक चूसे या फिर हर 3-4 घंटे के अंतराल में इन्हें चबाकर खा लें। 3-4 लहसुन की कलियों को कद्दूकस कर 5-7 मिनट रहने दें। फिर इसमें थोड़ा सा शहद व ऑलिव ऑयल मिलाएं और दिन में 3-4 बार इसका इस्तेमाल करें। आपका सर्दी खांसी जुकाम सही हो जाएगा। 1 गिलास पानी में 3-4 लहसुन की कलियां पीसकर मिलाएं, परंतु और उसके बाद तुरंत ही पी जाएं। 3-4 दिन लगातार ऐसा करें। लहसुन को बारीक काटकर 15 मिनट के लिए रख दें। एक लंबी गिलास में ऑरेंज जूस तैयार रखें। रात को सोने से पूर्व 1 चम्मच बारीक लहसुन का खाकर इसके ऊपर से जूस पी लें और सो जाएं। रात भर इसे दोहराएं। इससे आपकी खांसी और जुकाम की समस्या सही हो जाएगी। लहसुन, टमाटर, तुलसी और नमक को एक साथ ब्लेंड करें। इस स्मूदी को हर दिन पिएं। आप इस स्मूदी को चौथाई कप एप्पल साइडर विनेगर के साथ भी मिला सकते हैं और इसका 1 चम्मच रोजाना खाएं। इससे आपका कोल्ड सोर दर्द देते हैं, लेकिन इन्हें लहसुन से दूर किया जा सकता है। 1 टुकड़ा कच्चे लहसुन को पीसकर घाव पर लगाएं, जल्द ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों, ये थे कुछ खास नुस्खे जो कि सर्दी खांसी होने पर लहसुन के द्वारा अपनाए जा सकते हैं और सर्दी खांसी को ठीक किया जा सकते हैं। आशा करते हैं आप भी इन नुस्खों को अपनाएंगे और अपने सर्दी खांसी को दूर भगाएंगे लहसुन की मदद से। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप जैसी जगहों पे शेयर करना ना भूलें। और अगर आपके मन में कोई भी सवाल सुझाव चल रहा हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना भूलें। और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल देसी नुस्खे सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का जो सब्सक्राइब बटन है उस पर क्लिक करें और इसे सब्सक्राइब कर ले, ताकि आगे भी ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी वाली वीडियो आपको मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।